ये डॉक्टर साहब मैं 3 नंबर के पंखों वाले गार्ड में आ गया सर। यहाँ पे भी वही सूरत हाल है सर जो वहाँ पे थी। इन शेडों में सर 28 टेम्परेचर है, 28.5 से ऊपर नहीं जा रहा है, नीचे ही है 28 तक आ जाता है, पैर गीले होते हैं तो सूरत हाल है इनका सर ना 30-37 बेडरूम वाली साइड पे है। आप पंखों वाले साइड पे देखते हैं, मैंने कहा वीडियो बना लेते हैं, डॉक्टर को सेंड करते हैं। आज लाजमी सर से पेश करवाएँ, लाजमी सर में मेहरबानी होगी। देख लो आप, और जिन्हें पार भी खोले हुए हैं, गिराए हुए हैं पार भी, और मैं भी काफ़ी खोल गई करो। 3 की तो सर लाजमी आज करवाएं ना, एक साइड की लाजमी।